नमस्कार, ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ। ਪਹਿਲਾਂ ਪੇਸ਼ ਨੇ ਚੋਣਵੀਆਂ ਖਬਰਾਂ। ਕੇਂਦਰੀ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਤੋਮਰ ਅਨੁਸਾਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ 2022 ਤੱਕ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ 75 ਲੱਖ ਸਵੈ ਸਹਾਇਤਾ ਗਰੁੱਪ ਕਾਇਮ ਕਰਨ ਦੀ ਯੋਜਨਾ। ਐਨਫੋਰਸਮੈਂਟ ਡਾਇਰੈਕਟੋਰੇਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ CBI ਨੇ ਵੀ ਯੈਸ ਬੈਂਕ ਦੇ ਸੰਸਥਾਪਕ ਰਾਣਾ ਕਪੂਰ ਅਤੇ DHFL ਦੇ ਪ੍ਰਮੋਟਰ ਵਾਧਵਨ ਵਿਰੁੱਧ ਧੋਖਾਧੜੀ, ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਅਤੇ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਰਚਣ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਦਰਜ ਕੀਤਾ। ਦੋ ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਦਾ ਦੂਜਾ ਸਾਲਾਨਾ ਪੋਸ਼ਣ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਾਰੀ। ਇਸ ਵਰੇ ਦਾ ਮੁੱਖ ਵਿਸ਼ਾ ਖੁਰਾਕ ਦੀ ਪੌਸ਼ਟਿਕਤਾ ਵਧਾਉਣ ਵਿੱਚ ਮਰਦਾਂ ਦੀ ਭੂਮਿਕਾ ਹੈ। ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਏਮਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੂੰ ਨਵੇਂ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਲਈ ਵੱਖਰੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਰੱਖਣ ਦੇ ਨਿਰਦੇਸ਼ ਦਿੱਤੇ। ਪੂਜਾ ਰਾਣੀ ਅਤੇ ਵਿਕਾਸ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਨੇ ਟੋਕੀਓ ਓਲੰਪਿਕ ਖੇਡਾਂ ਦੇ ਮੁੱਕੇਬਾਜ਼ੀ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲਿਆਂ ਲਈ ਕੁਆਲੀਫਾਈ ਕੀਤਾ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਖਬਰਾਂ ਵਿਸਥਾਰ ਨਾਲ। ਪੇਂਡੂ ਵਿਕਾਸ ਬਾਰੇ ਕੇਂਦਰੀ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਤੋਮਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਸਰਕਾਰ 2022 ਤੱਕ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ 75 ਲੱਖ ਸਵੈ ਸਹਾਇਤਾ ਗਰੁੱਪ ਸਥਾਪਿਤ ਕਰਨ ਦੀ ਯੋਜਨਾ 'ਤੇ ਵਿਚਾਰ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਜੋ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਮਹਿਲਾਵਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਜੀਵਨ ਪੱਧਰ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਾਉਣ ਲਈ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਕਮਾਉਣ ਦੀ ਸਹੂਲਤ ਮਿਲ ਸਕੇ। ਨਵੀਂ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਕੱਲ੍ਹ ਕੌਮਾਂਤਰੀ ਮਹਿਲਾ ਦਿਵਸ ਮੌਕੇ ਇੱਕ ਸਮਾਗਮ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਦਿਆਂ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਔਰਤਾਂ ਲਈ ਸਵੈ ਸਹਾਇਤਾ ਗਰੁੱਪ ਜਿੱਥੇ ਗਰੀਬੀ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਸਹਾਇਕ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਔਰਤਾਂ ਦਾ ਜੀਵਨ ਪੱਧਰ ਉੱਚਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਸ ਸਮੇਂ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ 60 ਲੱਖ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਵੈ ਸਹਾਇਤਾ ਗਰੁੱਪ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ 6,73,00,000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਔਰਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਗਰੁੱਪਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਵਾਉਣ ਵਾਲੇ ਮਿਸ਼ਨਾਂ ਨੂੰ ਫੰਡ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਾਉਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਵੱਖ ਵੱਖ ਕਿੱਤਿਆਂ ਵਿੱਚ ਸਿਖਲਾਈ ਵੀ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਜੋ ਉਹ ਆਪਣੇ ਪੈਰਾਂ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਸਕਣ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਇਹਨਾਂ ਗਰੁੱਪਾਂ ਰਾਹੀਂ ਨਾ ਸਿਰਫ ਔਰਤਾਂ ਅਤੇ ਪੇਂਡੂ ਆਬਾਦੀ ਨੂੰ ਆਰਥਿਕ ਸਹਾਇਤਾ ਉਪਲਬਧ ਕਰਾਉਂਦੀ ਹੈ ਬਲਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਉਤਪਾਦ ਚੰਗੀਆਂ ਕੀਮਤਾਂ 'ਤੇ ਵੇਚਣ ਲਈ ਈ ਮੰਡੀਆਂ ਵੀ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਵਾਤਾਵਰਣ, ਜੰਗਲਾਤ ਅਤੇ ਪੌਣ ਪਾਣੀ ਤਬਦੀਲੀ ਬਾਰੇ ਕੇਂਦਰੀ ਮੰਤਰੀ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਜਾਵੜੇਕਰ ਨੇ ਕੱਲ੍ਹ ਪੁਣੇ ਵਿੱਚ ਕਰਵਾਏ ਗਏ ਕੌਮਾਂਤਰੀ ਮਹਿਲਾ ਦਿਵਸ ਸਮਾਗਮ ਦੌਰਾਨ ਬੋਲਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਸੈਨੇਟਰੀ ਨੈਪਕਿਨ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਨੂੰ ਸੈਨੇਟਰੀ ਨੈਪਕਿਨ ਪੈਕ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਮਗਰੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਾਂਭੇ ਲਗਾਉਣ ਲਈ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਬੈਗ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਾਉਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਬਣਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਮਾਗਮ ਵਿੱਚ ਬੋਲਦਿਆਂ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਲਿਆ ਗਿਆ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਜਨਵਰੀ ਮਹੀਨੇ ਲਾਗੂ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ। ਇਸ ਸਮਾਗਮ ਵਿੱਚ ਕਚਰਾ ਇਕੱਠਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਕਰਮੀ ਵੀ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਕੇਂਦਰੀ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਸਵੱਛਤਾ ਸੇਵਕਾਂ ਵਜੋਂ ਸੰਬੋਧਨ ਕੀਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮਿਊਂਸੀਪਲ ਇਲਾਕਿਆਂ ਵਿੱਚ ਸਵੱਛਤਾ ਨਿਯਮ ਹੁਣ 3,000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਦੀ ਆਬਾਦੀ ਵਾਲੇ ਪਿੰਡਾਂ 'ਤੇ ਵੀ ਲਾਗੂ ਹੋਣਗੇ। ਮਹਿਲਾਓਂ ਕਾ ਸਸ਼ਕਤੀਕਰਣ ਤੋਂ ਯਹੀ ਹੈ, ਦੇਸ਼ ਸਵੱਛ ਬਨੇ, ਬਿਮਾਰੀ ਭਾਗੇ, ਬੱਚੋਂ ਕੀ ਪਰਵਰਿਸ਼ ਅੱਛੀ ਹੋ, ਯਹੀ ਤੋ ਸਵਸਥ ਸਮਾਜ ਕਾ ਲਕਸ਼ਣ ਹੈ। आज तक स्वच्छता के नियम केवल म्युनिसिपल टाउन्स तक ही, नगर परिषद के जहां गांव है वही तक मर्यादित थे, लेकिन अब सभी ग्राम पंचायतों में और 3,000 से जहां बस्ती ज्यादा है वहां सभी जगह कचरे का प्रबंधन की व्यवस्था करनी है। उसके लिए हम जो नियम बनाने हैं वो नियम में बदलाव करके ये सभी को लागू करेंगे, ये भी मुझे घोषित करते हुए आनंद है। ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀਆਂ ਨੇ ਵੀ ਕੌਮਾਂਤਰੀ ਮਹਿਲਾ ਦਿਵਸ ਮੌਕੇ ਵਧਾਈਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਆਪਣੇ ਟਵੀਟ ਸੁਨੇਹੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਮਹਿਲਾ ਸ਼ਕਤੀਕਰਨ, ਮਹਿਲਾਵਾਂ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਅਤੇ ਮਹਿਲਾਵਾਂ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਲਈ ਵਚਨਬੱਧ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਸ ਪਾਸੇ ਵੱਲ ਕਈ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਕਦਮ ਚੁੱਕੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਸਥਾਨਕ ਸਰਕਾਰਾਂ ਅਤੇ ਪੰਚਾਇਤੀ ਰਾਜ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਵਿੱਚ ਮਹਿਲਾਵਾਂ ਲਈ 50% ਰਾਖਵਾਂਕਰਨ, ਸੂਬੇ ਦੀਆਂ ਬੱਸਾਂ ਵਿੱਚ ਮਹਿਲਾਵਾਂ ਲਈ ਕਿਰਾਏ ਵਿੱਚ 50% ਰਿਆਇਤ ਅਤੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮੁਸੀਬਤ ਸਮੇਂ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਘਰ ਛੱਡਣ ਦੀ ਸਕੀਮ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੈ। ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਮਨੋਹਰ ਲਾਲ ਖੱਟਰ ਨੇ ਟਵੀਟ ਰਾਹੀਂ ਮਹਿਲਾਵਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭਾਸ਼ਿਤ ਕਰਦਿਆਂ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਔਰਤ ਇੱਕ ਸੁਪਨਾ ਲੈਣ ਵਾਲੀ, ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਰੱਖਣ ਵਾਲੀ, ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਅਤੇ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਏਕਤਾ ਵਾਲੇ ਰੋਸ਼ਨ ਭਾਰਤ ਦੀ ਰਚਨਾ ਦਾ ਸੁਪਨਾ ਮਹਿਲਾ ਸ਼ਕਤੀਕਰਨ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਸੰਭਵ ਨਹੀਂ। ਉਹਨਾਂ ਮਹਿਲਾਵਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੁਭਕਾਮਨਾਵਾਂ ਦਿੰਦਿਆਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਦ੍ਰਿੜ ਰਹਿਣ ਦੀ ਕਾਮਨਾ ਕੀਤੀ। ਮਨੋਹਰ ਲਾਲ ਖੱਟਰ ਨੇ ਹਰਿਆਣਾ ਦੀਆਂ ਮਹਿਲਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਝ ਸਫਲ ਕਹਾਣੀਆਂ ਵੀ ਟਵੀਟ 'ਤੇ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਕੇਂਦਰੀ ਜਾਂਚ ਬਿਊਰੋ CBI ਨੇ ਯੈਸ ਬੈਂਕ ਦੇ ਸੰਸਥਾਪਕ ਰਾਣਾ ਕਪੂਰ ਅਤੇ ਦੀਵਾਨ ਹਾਊਸਿੰਗ ਫਾਈਨਾਂਸ ਲਿਮਿਟਡ DHFL ਦੇ ਪ੍ਰਮੋਟਰ ਕਪਿਲ ਵਾਧਵਨ ਅਤੇ ਡਾਇਟ ਅਰਬਨ ਵੈਂਚਰਜ਼ ਇੰਡੀਅਨ ਲਿਮਿਟਡ ਖਿਲਾਫ਼ ਧੋਖਾਧੜੀ, ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਅਤੇ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਰਚਣ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਹੈ।
सीबीआई का कहना है कि राणा ने निजी मुफाद लई डीएचएफएल नूं गलत ढंग नाल कर्जा दिता सी। राणा इस समय एनफोर्समेंट डायरैक्टोरेट की हिरासत में है जिसने उसनूं मनी लांडरिंग के मामले में गिरफ़्तार किया है। राणा नूं कल मुंबई की एक अदालत में पेश किया गया सी जिथे उसनूं 11 मार्च तक एनफोर्समेंट डायरैक्टोरेट की हिरासत में भेज दिता गया सी। इसे दौरान यह गल भी सामने आई है कि यस बैंक में हुए घोटाले के संबंध में कई होर लोग भी हेठ ने। 15 दिनों का दूजा पोषण प्रोग्राम कल तो पूरे देश में शुरू हो गया है। इस प्रोग्राम दौरान कुपोषण कारण पैण वाले प्रभावों और पौष्टिक खुराक की लोड़ बारे लोगों को जानकारी दी जाएगी। औरतों में कुपोषण और पौष्टिक खुराक के मामलों में वरती जाने वाली लापरवाही कारण कई तरह की बीमारियां पैदा होने का खतरा रहता है। इस प्रोग्राम अधीन लोगों को कुपोषण, बच्चों की सेहत संभाल, उनकी पौष्टिक खुराक और कुड़ियों की सिक्ख्या समेत कई महत्वपूर्ण मुद्दों बारे जागरूक किया जाएगा। दो हफ्तों तक चलने वाले इस प्रोग्राम का मुख्य विशा खुराक की पौष्टिकता वधाने में मर्दों की भूमिका है। पौष्टिक खुराक और पोषण लई प्रधानमंत्री की एक विशेष महत्व वाली योजना 8 मार्च 2018 शुरू किया गया सी। कोरोना वायरस नाल नजिठण लई सहूलतां नूं वधाउंदिआं केंद्रीय सिहत मंत्रालय वल्लों एम्स प्रशासन नूं अपने जय प्रकाश नारायण एपैक्स ट्रोमा सेंटर विच नवें एमरजेंसी विंग दे एक हिस्से नूं कोरोना वायरस लई वक्खरे तौर ते रखण दे निर्देश दित्ते गए ने। इस हिस्से विच कोविड-19 दे शक्की मरीज़ां लई आइसोलेशन बैड लगाए जाणगे। इस थां ते एक समें 20 मरीज़ां नूं आइसोलेशन विच रखे जाण दी समर्था होवेगी। कोरोना वायरस दी पुष्टि होण मगरों इत्थे रखे गए मरीज़ां नूं नैशनल कैंसर इंस्टीट्यूट झज्जर विखे तब्दील कर दिता जाएगा। एम्स दे एक ट्रोमा सेंटर विच कोरोना वायरस दे शक्की मरीज़ां लई स्थापित किए गए आइसोलेशन वार्डां विच मरीज़ां नूं लिजाण लई वक्खरा गेट रख्या गया है। इन्हां मरीज़ां दी हिस्ट्री दे हिसाब नाल उन्हां नूं लाल, पीले अते बना के रखा जाएगा। इस दौरान भारत सरकार के सेहत मंत्रालय ने NCI झज्जर अपनी आइसोलेशन बैड समर्था मौजूदा 25 तो वधा के 125 करन लई भी आख्या है। इस वेले कोरोना वायरस कोविड-19 के भारत में कुल 39 मरीज ने जिन्हों विचों 16 इटली के नागरिक ने। इन्हां विच केरल के 3 मरीज भी शामिल ने जिन्हों पिछले महीने छुट्टी दी गई सी। कोरोना वायरस के टाकरे लिए तैयारी वजों पौंडीचेरी स्थित जिपमर संस्था भी 13 आइसोलेशन बैड स्थापित करने लिए आख्या गया है। इन्हां तों इलावा देश विच 6 होर एम्स हस्पतालों भी आइसोलेशन बैडां की समर्था 12 तों 13 तक करन दे निर्देश दिए गए हैं जिसनों बाद विच लोड़ अनुसार भी 30 बैड भी किया जाएगा। दिल्ली सरकार ने DTC अते होर कलस्टर बसा, मैट्रो अते हस्पतालों नूं एहतियात दे तौर ते रैगुलर आधार ते इन्फेक्शन मुक्त करन दे हुकम जारी कीते ने। दिल्ली दे मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान कहा कि सरकार वल्लों कोरोना वायरस नाल नजिठण लई लगातार उपराले किए जा रहे हैं। उन्होंने दस्सिया कि कोरोना वायरस के शक्की मरीजों लई दिल्ली के 25 हस्पतालों विच 168 आइसोलेशन बैड लगाए गए हैं। मुख्यमंत्री ने लोगों नूं अपील की है कि जे उन्होंने गुआंढ विच पिछले 14 दिनों तो कोई व्यक्ति विदेश तो परत आए तो वह सरकार नूं सूचित करन। मुख्यमंत्री वल्लों कोरोना वायरस ते सूबा टास्क फोर्स की एक मीटिंग की भी प्रधानगी की गई। उन्होंने कहा कि सरकार कोरोना वायरस नाल नजिठण लई पूरी तरह तैयार है और लोगों नूं इस नूं लैके घबराउणा नहीं चाहिए। कॉन्टैक्ट में पिछले दिल्ली के अपने 3 केसेस हैं और एक केस अभी इन अंडर इन्वेस्टिगेशन है जो हो सकता है कि पॉजिटिव हो। जिन जिन लोगों के कॉन्टैक्ट में पिछले 14 दिन में ये लोग आए थे उन सभी को हम लोग आइसोलेट कर रहे हैं। तो अभी सैंपल देने के लिए आप केवल सफदरजंग और RML में जाते थे, अब हमने सैंपल कलेक्ट करने के लिए 25 अस्पतालों में इसका इंतजाम कर दिया है। देश के बाकी हिस्सों वांग पंजाब विच भी कोरोना वायरस नूं लैके लोगों विच सहम पाया जा रहा है, पर वख-वख जिलों विच प्रशासन अते सेहत विभाग वल्लों लोगों नूं कोरोना वायरस तों ना घबराउण अते एहतियात वरतन की सलाह दी जा रही है। पंजाब के वख-वख हिस्सों विच कोरोना वायरस के लक्षणों वाले मरीजों नूं हस्पतालों विच वख्खरे तौर पर रख्या गया है, पर सेहत मंत्री अनुसार पंजाब विच एक भी मरीज़ की कोरोना वायरस की पुष्टि नहीं हुई है, भावें काफ़ी गिणती विच मरीज़ों के सैंपल लए गए हैं। अजिहे ही 2 मामले बठिंडा विच पाए गए सन। बठिंडा के शहीद भाई मनी सिंह सरकारी हस्पताल के आइसोलेशन विच पिछले 3 दिनों तो कोरोना वायरस होने के शक हेठ दाखिल करवाए गए व्यक्ति की रिपोर्ट नैगेटिव आई है जिस मगरों उसनू हस्पताल तो छुट्टी दे दी गई है। बठिंडा जिले के पिंड सीमा का रहने वाला यह व्यक्ति कुछ दिन पहला मलेशिया तो आया सी अते बीते वीरवार को उसकी तबीयत अचानक बिगड़न कारण उसनू कोरोना वायरस के शक तहत बठिंडा के हस्पताल विच दाखिल करवाया गया सी। उसके खून का नमूना जांच लई दिल्ली भेजा गया सी जिसकी रिपोर्ट आई अते ए रिपोर्ट नैगेटिव। हस्पताल विच हुण तक विदेशों तो आए 190 व्यक्तियों की कोरोना वायरस की जांच की गई है। बठिंडा के डिप्टी कमिश्नर V श्रीनिवासन ने लोगों को डरन की बजाय एहतियात वरतन की सलाह दी है।
जी, दो दिन के पहले एक इधर वो ससुर के आए थे बठिंडा में, इधर उसमें ये सैंपल असी करेक्ट करके इधर वो दिल्ली को भेजा चेकिंग के लिए, इधर वो कल रिपोर्ट आ गया इधर, अभी नेगेटिव इधर हमारे डिस्ट्रिक्ट में, अभी तक कोई इधर पॉजिटिव केस कोई आए नहीं इधर। चीन के फूजियान प्रांत में एक होटल के ढह ढेरी होने नाल 10 लोगों की मौत हो गई है। इन्हों कोरोना वायरस की बीमारी के चलद निगरानी लिए इस होटल में रखा गया सी। चीन के सरकारी मीडिया की रिपोर्ट अनुसार फूजियान प्रांत के कुआंजू शहर के इस होटल में 71 लोगों को कोरोना वायरस की बीमारी कारण निगरानी हेठ रखा गया सी। मुढ़ली जांच अनुसार यह हादसा उस वेले होया जदों होटल की नुहांदर बदली जा रही सी। पुलिस ने होटल के मालिक नूं अपनी हिरासत में लै लिया है। रिपोर्ट अनुसार 1000 तो वध अगाऊ अग बुझाऊ गड्डियां पुलिस अधिकारियों ते डाक्टरों नूं बचा ते राहत कामां विच लगाया गया है। चीन के आफत प्रबंधन बारे मंत्रालय ने इमारत के ढह ढेरी होने कारण राहत अते बचा कामां तो इलावा मामले की जांच लई एक टीम भेजी है। पंजाब पुलिस ने कल पटियाला विच बेरोजगार अध्यापकों उपर उस वेले लाठीचार्ज किया जदों वह मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह दी मोती बाग स्थित रिहायश वल जा रहे सन। पुलिस वल्लों किए गए लाठीचार्ज कारण 5 अध्यापक जख्मी होए ने। लाठीचार्ज तो बचने लई एक अध्यापक ने भाखड़ा नहर विच छाल मार दित्ती पर उसनूं सुरक्षित बाहर कढ़ लिया गया। पुलिस ने कहा है कि अध्यापकों नाल हुई झड़पां विच उसके कुछ मुलाजम भी जख्मी होए ने। ETT अते TET पास अध्यापकों वल्लों लंबे समय तो भर्ती किए जाण दी मंग नूं लैके कल पटियाला विच रोस प्रदर्शन किया गया सी। श्रोमणी अकाली दल दे बुलारे अते साबका सिख्या मंत्री दलजीत सिंह चीमा ने पुलिस वल्लों बेरोजगार अध्यापकों ते किए गए लाठीचार्ज की निखेधी की है ते कहा है कि जिस ढंग नाल पुलिस ने महिला अध्यापकों नाल धक्का मुक्की की है वह निंदण योग है। चीमा ने कहा कि सरकार बेरोजगार अध्यापकों की गल सुनन या कोई भरोसा दिते जाण दी बजाए उन्हां दी आवाज़ नूं दबाउण दी कोशिश कर रही है। मोगा पुलिस वालों फाजिलका बार्डर के भारतीय इलाके 2 किलो 55 ग्राम हेरोइन बरामद की गई है। मोगा जिले के SSP हरमनबीर सिंह गिल ने मोगा विच एक प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान दसिया कि CIA स्टाफ मोगा ने मुखबरी के आधार पर BSF नाल सांझा तलाशी अभियान चला के फाजिलका जिले में पैंदी सरहद ते कंडियाली तार तो कोई 30 मीटर की दूरी ते कणक दे खेत विचों पाकिस्तानी तस्करां वल्लों लुका के रखियां नशियां नाल भरियां कोल्ड ड्रिंक दियां 2 बोतलां बरामद कीतियां जिन्हां विच 2 किलो 55 ग्राम हेरोइन भरी हुई सी। उन्हां दस्सिया कि मुहार सोना गेट ने NDPS Act तहत थाणा सदर मोगा विखे मामला दर्ज किया गया है। SSP ने दस्सिया कि यह हैरोइन अगे भारतीय तस्करां ने पार करवाउणी सी। इन्हां तस्करां दी भाल की जा रही है जबकि जिस किसान की जमीन चों यह खेप बरामद हुई है उस पासों पुछगिछ की जा रही है। फाजिलका जिले के BSF की चौंकी हैगी आ महार सोना, उहदा गेट नंबर 251 उत्थे इन्हां को इनफॉर्मेशन सीगी भी उत्थों कोई जो पाकिस्तान वाली साइड के हीरोइन की कोई वड्डी कंसाइनमेंट है वो निकलने वाली है। सो उस दे विच इन्हां ने आपदा सीक्रेट ऑपरेशन जिहड़ा चलाया। मेन समगलर सीगा वो साडे हाथ नहीं आया पर असी जिहड़ी कंसाइनमेंट सीगी उहनूं फड़न दे विच कामयाब होए। ये कंसाइनमेंट 2 किलो 55 ग्राम हीरोइन है। भारत के 2 मुक्केबाजा एशियाई चैंपियन पूजा राणी ने 75 किलो वर्ग और विकास कृष्ण ने 69 किलो वर्ग में इस वरे टोक्यो होने वाली ओलंपिक खेडों लिए क्वालीफाई कर लिया है। दोवें मुक्केबाज जार्डन के अमान विच होए मुकाबले दौरान सैमीफाइनल विच पहुँच गए ने। चौथे दर्जे की मुक्केबाज राणी ने थाईलैंड की पोरनिपा छुटी 5-0 नाल हराया जबकि कृष्ण ने जापान के 7 रैट्स ओकाजावा 1st मुकाबले में मात दी। राणी का अगला मुकाबला चीन की ली क्यान नाल होगा। ऑस्ट्रेलिया की महिला क्रिकेट टीम ने महिला विश्व T20 क्रिकेट का खिताबी मुकाबला जित लिया है। मेलबर्न में खेडे गए फाइनल मुकाबले में उसने भारतीय महिला क्रिकेट टीम 85 दौड़ों के वड्डे फर्क नाल हराया। ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जित के पहला बल्लेबाजी करदिया 4 खिडारियों पिछे 184 दौड़ा बनाईया ते भारत नू जित लई 185 दौड़ों का टीचा दिता। बैथ मुनी ने सब तो वध 78 दौड़ों का योगदान पाया। आलिसा हिली ने 5 छक्कियां 7 चौकियां की मदद नाल सिर्फ 39 गेंदों में 75 दौड़ा बनाईया। कप्तान मैग लैनिंग ने 16 दौड़ों का योगदान पाया। जित लई 185 दौड़ों के टीचे का पिछा करदिया भारतीय महिला टीम ने बेहद खराब शुरुआत की। भारत की इस्लामी बल्लेबाज शेफाली वर्मा सिर्फ 2 दौड़ा बना के आउट हो गई। चौथे ओवर में श्री स्मृति मंदाना भी 11 दौड़ा बना के चलती बनी। कप्तान हरमनप्रीत 4 दौड़ा बना के आउट हुई। भारतीय टीम में सिर्फ दीप्ति शर्मा ही एको एक खिडारन सी जिसने कुछ चंगी क्रिकेट दिखाई 33 दौड़ा बनाईया।
ਵੇਦਾ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਮੂਰਤੀ ਨੇ 19 ਜਦਕਿ ਰਿਚਾ ਕੋਚ ਨੇ 18 ਦੌੜਾਂ ਬਣਾਈਆਂ। ਭਾਰਤ ਦੀ ਸਾਰੀ ਹੀ ਮਹਿਲਾ ਕ੍ਰਿਕਟ ਟੀਮ 19.1 ਓਵਰਾਂ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ 99 ਦੌੜਾਂ ਬਣਾ ਕੇ ਆਊਟ ਹੋ ਗਈ ਅਤੇ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਨੇ 85 ਦੌੜਾਂ ਦੇ ਵੱਡੇ ਫਰਕ ਨਾਲ ਸਿਰਫ ਮੈਚ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਿੱਤਿਆ ਸਗੋਂ ਮਹਿਲਾ ਵਿਸ਼ਵ T20 ਕ੍ਰਿਕਟ ਖਿਤਾਬ ਆਪਣੇ ਨਾਂ ਕੀਤਾ। ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਨੇ ਇਹ ਖਿਤਾਬ 5ਵੀਂ ਵਾਰ ਜਿੱਤਿਆ ਹੈ। ਭਾਵੇਂ ਭਾਰਤੀ ਮਹਿਲਾ ਕ੍ਰਿਕਟ ਟੀਮ ਖਿਤਾਬੀ ਮੁਕਾਬਲਾ ਹਾਰ ਗਈ ਪਰ ਉਸਦਾ ਫਾਈਨਲ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚਣਾ ਵੀ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਮੰਨੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਖਬਰਾਂ ਦਾ ਇਹ ਬੁਲੇਟਿਨ ਖਤਮ ਹੋਇਆ। ਆਗਿਆ ਦਿਓ, ਨਮਸਕਾਰ।